तो एक ये थोड़ा फन हो जाए, ये कॉमेडी चलने वाला है हमारा। अब ये देखें हमारा पंचर निकल गया इस गाड़ी का। 3, 2, 1। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। तो सुबह के तकरीबन 6 बज रहे हैं, फजर की नमाज़ पढ़ ली है अल्हम्दुलिल्लाह, और अब तुलुए आफ्ताब हो रहा है। तो आज का दिन भी हमारा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि हम हैदराबाद की एक और जगह को एक्सप्लोर करने जा रहे हैं। माशाल्लाह से बड़ी खूबसूरत जगह है वो भी। दोस्त जमा हो जाए बस मेरे, पिक करेंगे, फिर एक दूसरे को हम फिर आपको इस जगह पे लेके चलते हैं, फिर दिखाते हैं। 346 minutes later. तो जी बॉयज़ आ गए, बस अब हम जा रहे हैं। अभी हम एक और दोस्त को पिक करने उसके घर जा रहे हैं, फिर वहाँ से चलते हैं कौसा। 24 hours later. भाई ये आया ना हमारा, मैं आप लोग ना लेता पार्टी आ गई है, अपनी पार्टी यहाँ पे आई है। और ये हसीब पे ब्लॉगिंग करने में लगे बने। क्या हाल है आपके? ठीक है, आप अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताएं। ठीक है, मैं अभी चश्मा बन गया। कश्याम भाई भी आए ना अपने। मेरा चश्मा रखा हुआ है नीचे। अच्छा सही से रखा हुआ है? मेरा रखा हुआ अच्छा है। मैं अच्छा, इसका ये इशू है, ये पाकिस्तानी जुगाड़, तो इसका एक बंद नहीं होता। बंद नहीं इसका एक बंद नहीं होता है। सेल्फी लगाई हुई है। हाँ, ये इसे हम कहते हैं एक्सेसरी। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। चलो भाई को सार चलें, इंतज़ार कर रहे हैं बाकी। क्या साहब कहाँ हैं? ये हमारे और लोग भी आ गए हमारे। ये हमारे महफूज भाई हैं, लेजेंड। शाह साहब आ जाओ यार, आप शाह भी साहब शक्ल दिखा दें अपनी जरा यहाँ पे यार। क्या माशाल्लाह सेक्सी लोग। अबे साले तभी कर शाह साहब आ गए अब टुवर्ड्स द डेस्टिनेशन। ये जगह ज़बरदस्त है, इधर फोटो शॉट करते हैं फिर आगे चलेंगे। भाई जा रहे हैं हम, ऊपर जा रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं। हेलो भाई, हम ऊपर आ गए हैं, बड़ा बेहतरीन व्यू है, इधर फोटो शॉट करेंगे। 3, 2, 1। भाई मैं तो उतर के आ गया, अब ये लोग उतर रहे हैं, देखो यार ये बड़ा ये काशान भाई हेल्प करते हुए। पान पिछला ये सांप चढ़ गया है क्या? अब मैं पहली बार ऐसे देख। एक बात बताऊं, ट्रैवल करते हुए अपनी गाड़ी बिल्कुल मेंटेन रखा करें। अब ये देखें हमारा पंचर निकल गया है गाड़ी का, बना रहे हैं वैसा, देखते हैं अब क्या होता है। अपनी गाड़ी जब भी आप कोई लॉन्ग रूट पे निकले तो ये बजने वाले हैं 8 भाई साहब बना रहे हैं। तो गाइस हमारा पंचर बन गया, अब भजन लगा रहे हैं, फिर हम निकलते हैं बस, फिर आपको दिखाएंगे बहुत ही बेहतरीन व्यू। तो गाइस आ गए हम लेक की तरफ। यस वी आर एट द लेक। माशाल्लाह ज़बरदस्त। थोड़ा हम नीचे उतर के जा रहे हैं।
यार गिरा रहा गाइस पहुंच गए इतनी मेहनत के बाद, जद्दोजहद के बाद, पंचर लगाने के बाद हम लेक पर देख सकते हैं आप। हाँ भाई काशन भाई फाइनली पहुंच ही गए। शाह साहब माशाल्लाह। पानी ज़बरदस्त। तो ये था हमारा आज का एक्सप्लोर हैदराबाद का, एक और नेचर। तो एक ये थोड़ा फन हो जाए, ये कॉमेडी चलने वाला है हमारा। तो गाइस माशाल्लाह से फन भी कर लिया है इधर। माशाल्लाह से ये है कि हैदराबाद पे अभी हम एक्सप्लोर करें तो हमें काफ़ी दिन लग जाएंगे। तो हमने यही सोचा हुआ पहले आपको पूरा हैदराबाद दिखाएंगे, हैदराबाद में कौन कौन सी प्यारी जगह है। जैसे पहले हमने आपको ग्रीनरी दिखाई थी और अभी ये लेक दिखा रहे हैं हम आपको। तो ये अल्लाह ताला ने हमारे मुल्क को बहुत चीज़ों से नवाजा हुआ है माशाल्लाह से। क्यों बादल भाई? यार एक बात है ना, जो लोग पूछते हैं पाकिस्तान में कुछ भी नहीं है, थोड़ा सा टाइम लगा के डिटेल में एक्सप्लोरेशन करो, आप देखिएगा पाकिस्तान में बहुत कुछ है। पाकिस्तान और अभी तो हम हैदराबाद से बाहर ही नहीं गए हैं, अभी तो हैदराबाद और रहता है। बाहर कब चलेंगे आसिफ भाई? शाबाश बेटा, बहुत। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं? पहले हैदराबाद एक्सप्लोर करेंगे फिर बाहर चलेंगे। ऐसा है मेरा हैदराबाद। ऐसा है मेरा हैदराबाद। तो अब हम इधर से जा रहे हैं, बहुत एंजॉय कर लिया, अब लग रही है वो। तो अब जाएंगे हम नाश्ता करने। फाइनली नाश्ते पर आ गए हम। हमारे दो दोस्त तो चले गए अपने काम से, हम फाइनली नाश्ते पर आ गए। हम नाश्ता कर रहे हैं, तो नाश्ता डन, चाय हाजिर, चाय पियेंगे यार। तो यार फाइनली घर पर आ गए, तो फ्रेश वगैरह होते हैं, हालत हो गई है बहुत, फिर सोते हैं यार, नींद आ रही है वगैरह, इस वक्त फिर आपसे मुलाकात होगी। तो आज के व्लॉग को करते हैं यहीं पर एंड। उम्मीद है आपको व्लॉग पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। दुआ में रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।